ready to begin with our today's classes? Wow! Then can anyone tell me what is the date today? Yes, what is the date? Can you see on the board? Which date is today? So today is 12th November 2020. What is the date? 12th November. And the day is Thursday. Yes. And you know that Diwali festival is all about to begin. You can say that from today itself, it's about to begin, as today is Dhanteras. Then tomorrow we have Chote Diwali. Then we have Badi Diwali. Then we have Govardhan Puja. And lastly, Bhaiya Dooj, isn't it? So first, I would like to wish you all a very happy and safe festival days. So enjoy with your family, but simultaneously do your work also. Okay? Now let's begin with our today's classes. So today, as I told you, 12th November, the day is Thursday. And we are going to learn about the formation of cursive alphabet J. So can you identify these pictures? What are these pictures? They are, yes, can you tell me? Joker, jug, jam. Now, all these pictures are beginning with alphabet J. So you all know how to write capital J. Can anyone tell me how we write capital J? Yes. Okay, I'll tell you. So, yes, from where we begin the capital alphabet? We begin our capital alphabet from the top red line. Yes. So let's begin it from here. From this point we begin now. So first we'll come down and make a curve like this. And after that, one sleeping line. So this is our capital letter J. Ye kaun sa alphabet hai? This is capital alphabet J. Now, when we are talking about these pictures which I have drawn on board, can you tell me the sound that is coming? So we are going to learn about the sound now. You know, this is J. Ye toh aapko likhna bhi aata hai, and you know the identification also. So obviously, all these pictures are related to alphabet J, isn't it? So let's start writing their names. And when we are going to write their names, hum jab inke baare mein baat karenge, then again, listen carefully and tell me the sound. Now, ma'am class mein bolte rehte the, keep quiet, listen to ma'am, wo kyun bolte the? Because when you will listen carefully, jab aap ears ka zyada use karoge, mouth ka use thoda kam karoge, you will understand the things more clearly. क्योंकि सुनने के बाद ही तो समझ में आता है ना. ऐसी थोड़ी आप बोलते जा रहे हो बोलते जा रहे हो, मैम जो बोल रही है वो तो आप सुन ही नहीं रहे हो. सो हाउ विल यू अंडरस्टैंड? दिस इज द रीजन आई ऑलवेज से लिसन केयरफुली. लिसनिंग इज द फर्स्ट थिंग यू शुड डू. सबसे पहले सुनो. एंड आफ्टर दैट व्हेन मैम आस्क यू, ओके नाउ मैम विल बी क्वाइट एंड यू ऑल स्पीक, तब मैम सुनती है, इजंट इट? सो लेट्स talk about these pictures and then listen carefully. What is this? The one who makes you laugh. ये हमें बहुत हंसाता है. हम कभी भी सर्कस जाते हैं तो ये लोग वहां जरूर होते हैं. And they make us laugh so much they make us laugh कि हम हंस हंस के टमी में भी दर्द हो जाता है. So who is it? Joker. Yes, it's a joker. So now let me write the name here. ये देखिए अब मैम ने क्या लिखा है, जोकर. ठीक है, ओके. अब आप इसको रिपीट करके बोलो फॉर अनदर 2 to 3 टाइम्स. जोकर. स्लोली बोलो जोकर. आपको साउंड समझ में आएगी. कौन कौन सी साउंड्स आ गई? जोकर में बिगनिंग साउंड में क्या आ रहा है आपको? जोकर, जो आ रहा है. ओके, लेट्स टॉक अबाउट दिस आल्सो. फिर इसमें देखेंगे इसमें जो आ रहा है या क्या आ रहा है. ठीक है, तब हम पता लगाएंगे. नाउ व्हाट इज दिस इन विच वी फिल वाटर? इट्स अ जग. यस, जग. सो लेट्स राइट दैट.
jump. What is this? It's a jump. Now, again, when I have written this word here, jump, jump, joker. अब आप मैं आपको ये बताओ इन दोनों में सिमिलर क्या है. What is similar in the both? Joker और jug में beginning alphabet same है दोनों का. वहां पे भी beginning alphabet J है, यहां पे भी beginning alphabet J है. That means दोनों की beginning sound same होनी चाहिए. Now when we are saying jug और यहां पे हम बोल रहे हैं joker, तो जो तो नहीं है ना beginning sound same. Beginning sound same क्या है? जो, ज, जा, जू, क्या है? चलिए और एक एक और पिक्चर के बारे में लेट्स अंडरस्टैंड एंड देन वी विल कम टू द कंक्लूजन. नाउ व्हाट इज दिस? समथिंग विच वी लव टू ईट ऑन सैंडविचेस और यू कैन से पराठास, देन ब्रेड. उस पे हम इसको स्प्रेड करते हैं एंड देन वी ईट. दे आर ऑफ डिफरेंट फ्लेवर्स, दे आर ऑफ मिक्स फ्रूट ऑल्सो, दे हैव एप्पल फ्लेवर, मैंगो फ्लेवर, बहुत सारे फ्लेवर्स में आती है. व्हाट इज दिस? जैम. यस, इट्स अ जैम. तो चलिए नाउ वी विल राइट दैट. सो आई एम राइटिंग जैम हियर. अब आप देखिए जे ओ, जे यू, जे ए, सबकी साउंड अलग आ गई यहां पे, बट जो सेम साउंड है वो क्या है? जोकर, जग, जैम. ज, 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 जोकर, ज, जग, ज, जैम. अंडरस्टैंड? तो अब बताइए अल्फाबेट जे की साउंड क्या है? अल्फाबेट जे की साउंड होती है ज. हिंदी में भी आप लिखते हो ना ज से जग, ज से जहाज, तो वो ज याद है आपको? वही ज अल्फाबेट जे की साउंड होती है. सो इफ यू गिव, इफ वी टॉक अबाउट फ्यू मोर एग्जांपल्स, सी विंटर्स आर गोइंग ऑन, विंटर्स का सीजन तो स्टार्ट हो ही गया है. सो मैम इज ऑल्सो वेयरिंग समथिंग, यू माइट बी वेयरिंग समथिंग, जिप होती है जिसमें. व्हाट इज दैट? जैकेट, इजंट इट? सो इफ आई राइट द वर्ड जैकेट, अगेन क्योंकि हमारे यहाँ पे ज वर्ड है, ज अल्फाबेट है, जी अल्फाबेट है, तो साउंड क्या आ रही है? ज, ज, जैकेट. देन वी हैव ज, जैम. अब जैम किस में रखी होती है? जार में. जार में हम और भी चीजें रखते हैं, मम्मा किचन में यूज करती है. सो वी हैव ज, जार. देन वी हैव ज, जैम, ज, जग. Then we have J, joker. And when we were talking about different aquatic animals, आपको याद है मैम ने आपको एक fish बताई थी जो white होती है और ऐसे ऐसे चलती है. Which fish is that? Jellyfish. Yes. So हमने jellyfish के बारे में भी पढ़ा था. So jellyfish. And we also have jellies that we eat again. जेली पुडिंग्स भी होती है ना, जो मीठी मीठी जेलीज होती है वो हम खाते भी हैं. वन जेलीफिश इज डिफरेंट विच वी कैन फाइंड अंडर द वॉटर. देन वन जेली, अनदर जेली इज अ पुडिंग दैट वी ईट. नाउ इफ वी आर टॉकिंग अबाउट ऑल दीज थिंग्स, दोज विच आर बिगनिंग विद अल्फाबेट जे, लाइक जोकर, देन वी हैव जग, वी हैव जैम, जैकेट, जार, जेलीफिश, जेली, तो ये सब किससे स्टार्ट हो रहे हैं? फ्रॉम देयर वी आर बिगनिंग, जे से हो रहे हैं ना. एंड व्हेन वी आर टॉकिंग, तो फर्स्ट बिगनिंग साउंड क्या आ रही है? ज. व्हाट इज द बिगनिंग साउंड कमिंग? ज, ज, जोकर, ज, जग, जैम. सी अगेन ज. देन वी हैव जैकेट, अगेन ज. देन वी हैव जार, जेलीफिश, जेली. तो ज, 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 सब में ज, ज आ रहा है ना. तो फोनिक साउंड में आपको याद है जो लाइन है, जैम एंड जेली सेज ज, ज, ज. सो दिस इज ऑल लाइक दैट, जैम एंड जेली सेज ज, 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 इजंट इट? ओके, नाउ मूविंग टुवर्ड्स द कर्सिव फॉर्मेशन ऑफ दिस अल्फाबेट.
अब हम कर्सिव फॉर्मेशन कैसे करेंगे? दिस इज कैपिटल लेटर जे, यू ऑल नो दैट. अगेन व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट दिस कर्सिव अल्फाबेट, हाउ वी आर गोइंग टू बिगिन? कर्सिव अल्फाबेट कहां से बिगिन होते हैं? लोअर ब्लू लाइन से, जो छोटी नीचे वाली ब्लू लाइन है, इज इट इट? सो हाउ वी आर गोइंग टू डू, यहां से स्टार्ट करेंगे, गो अप कम डाउन. डाउन कहां तक आना है? नीचे वाली रेड लाइन तक. सी, देन टर्न एंड क्रॉस लाइक दिस. अब एक चीज देखिए, समझिए इसको, यू हैव टू बिगिन इट फ्रॉम हियर. से नीचे वाली ब्लू लाइन से बिगिन करना है, थोड़ा सा स्लैंटिंग करके ऊपर वाली ब्लू लाइन को टच करके वापस नीचे स्ट्रेट लाइन लानी है. जैसे आप यहां पे कर्व बनाते थे, वैसे अब आप यहां पे वाली रेड लाइन को टच करके कर्व बनाओगे ऊपर जाके. वापस जो ये लोअर ब्लू लाइन है, यहां से अपने अल्फाबेट की स्टैंडिंग लाइन को टच करते हुए यू विल गो हियर. अगेन सी, अगेन आई एम राइटिंग वंस. यहां से बिगिन करेंगे, गो अप कम डाउन ट्विस्ट और ऐसे बस. और इसको यहां टच जरूर करना है ब्लू लाइन को. अगेन लाइक दिस एंड दिस इज योर कर्सिव अल्फाबेट जे. इज दैट क्लियर टू ऑल ऑफ यू, हाउ यू आर गोइंग टू राइट योर कर्सिव अल्फाबेट? बहुत डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं है ये, आपको सिर्फ यहां से बिगिन करना है फ्रॉम द लोअर ब्लू लाइन. उसके बाद गो अप, ऊपर वाले ब्लू लाइन को टच करना है, फिर उसको टच करके वापस से नीचे स्ट्रेट लाइन में आइए. स्ट्रेट लाइन आएगी, देन टच दिस रेड लाइन, और जैसे यहां पे आप कर्व बनाते थे, सेम यहां पे कर्व बनाइए एंड गो बैक, और दोनों ब्लू लाइंस के बीच में इसको फिनिश करना है. अंडरस्टूड? लेट्स राइट वंस अगेन हियर लाइक दिस. क्लियर एवरीवन? ऐसे बनाएंगे आप अपना कर्सिव अल्फाबेट जे. मैम अभी नोटबुक में भी बताएंगी तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा. ओके, नाउ मूविंग टुवर्ड्स द बुक वर्क. वर्क टू बी डन ऑन पेज नंबर 33 एंड 34. ठीक है, सो आई जस्ट इरेज समथिंग. सो बुक पेज नंबर 33 and 34. So both these pages are your today's classwork. ठीक है, ये दोनों को आपको classwork में करना है. What is your homework? First, we are going to write alphabet J, cursive alphabet J in notebook. This is your today's homework. Now class, I know it is helping you all that we are doing the revision of alphabets. एक एक page मैम daily revise भी करवा रहे हैं ना. So today again we are going to do the revision work. First we will learn how to write alphabet J. That will be our today's homework. ठीक है? उसके बाद जो next page पे homework मिलेगा, that will be for tomorrow. वो वाला homework आप कल करेंगे, because there is no English class tomorrow. So I am giving you work today only. But वो work आप कब करोगे? Tomorrow. Is that clear? So now take out your notebooks and see how you are going to do your today's homework. Okay? So class, now let's see how we are going to do our work in notebook today. The first thing is we are going to write today's date, that is 12 November 2020. And this is your homework. So write HW like this. Clear? So J says J, J, jug. So we are going to write J, jug. And this is J, joker. So like this, you can draw any other picture if you want. Like we have done jug, joker, jam, jacket, jar. So I have taught you many pictures. So you can draw any picture and color it. Now moving towards how to write alphabet J. So as I told you, we always begin our cursive letter from the lower blue line, isn't it? अब आप ध्यान से देखिए बेटा. From this, go up and touch this blue line. ऐसे हल्की सी slanting line से blue line को ऊपर touch करना है. Come back
टू द रेड लाइन. रेड लाइन तक आके कर्व बनाना है. जैसे आप कैपिटल में कर्व बनाते हो वैसे ही कर्व बनाना है. एंड देन गो लाइक दिस. और कहाँ पे ऊपर से ओवरलैप करना है, नीचे वाली जो ब्लू लाइन है इसके ऊपर से स्टैंडिंग लाइन जो आ रही थी उसको ओवरलैप करके जाना है. सी अगेन, गो अप, कम डाउन एंड लाइक दिस. दिस इज योर कर्सिव लेटर जे. सो लेट्स राइट सम मोर टाइम. लाइक दिस यू हैव टू राइट योर लेटर जे. एंड द साउंड ऑफ दिस लेटर इज ज, जग. ज, जोकर. ज, जैम. ज, जेली. देन वी हैव ज, जैकेट. ज, जार. क्लियर? सो लाइक दिस यू आर गोइंग टू राइट योर कर्सिव अल्फाबेट जे इन नोटबुक. इज दैट क्लियर? नाउ दिस इज योर टुडेज होमवर्क. सो व्हाट इज योर टुमोरोज होमवर्क? टुमोरो यू आर गोइंग टू डू द प्रैक्टिस ऑफ दिस वर्क. सो यू ऑल नो हाउ टू राइट ए ए बी ब सी क डी ड ई ए एफ F, G, G, H, H. Clear? So first thing is, this is your tomorrow's homework. So I'm writing tomorrow's date. You will do it tomorrow only. Clear? Again, this is your homework. अब आपको क्या करना है? In the first line, write your four alphabets A, B, C, D. उसके बाद आपको four lines छोड़नी है. 1, 2, 3, 4. फिर जो next line में आप लिखेंगे E, F, G, H. उसके बाद फिर से हमारे पास फोर लाइन्स होंगी. लाइक दिस आप अपने पूरे पेज को टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे. एंड देन वी विल प्रैक्टिस इट लाइक दिस. A, B. एंड ऑल्सो से द साउंड ए ब. देन क ड. अगेन ए B, K, D. इसी तरह ये टू लाइन्स भी. देन आफ्टर कंप्लीटिंग दिस वील कम डाउन एंड वील राइट A, F, G, H. E says A, elephant. A, F, G, H. ऐसे ही आपको ये भी कंप्लीट करना है. बट दिस इज योर टुमोरोज वर्क, रिमेंबर दैट. ओके? सो क्लास, आई होप यू हैव अंडरस्टूड एंड लर्न अ लॉट अबाउट अल्फाबेट जे. साउंड ऑफ अल्फाबेट जे इज ज. एंड यू हैव ऑल्सो अंडरस्टूड द फॉर्मेशन ऑफ अल्फाबेट जे. Isn't it? So what is your today's work? I'm talking about today's work. First, you are going to complete your work in the book. That is your page number 33 and 34 as classwork. And then complete your today's homework only. आज का ही homework करना है. ठीक है? जो festivals हैं वो भी celebrate करने हैं, उनको भी enjoy करना है. So I don't want you to finish all the homework today. कल के लिए थोड़ा सा दिया है मैम ने, तो वो आप अपना होमवर्क कल ही करना. ओके? डोंट बर्डन अप योर सेल्फ. अगेन आई एम टेलिंग, एंड प्लीज एंजॉय योर फेस्टिवल सेफली. बाय फॉर नाउ, टेक केयर.